नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल टेक्निकल को, साथ ही दबाइए पास में बने बेल आइकॉन को, ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और कोई भी वीडियो आपसे मिस न हो। सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल KGN टेक्निकल को। लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल नोटिफिकेशन को ऑन पर सेट करें। नमस्कार, मैं लेकर आ चुका हूं एक और प्यारी सी वीडियो, जिसमें आज मैंने आपको बताया है कि आप चार्जिंग लगाते समय अलग अलग प्रकार के साउंड सेट कर सकते हैं, बट कुछ शर्तें रहेंगी, नियम रहेंगे। उसके भी आपको एड्स देखने पड़ेंगे, वीडियोस देखनी पड़ेंगी, उसके बाद आप इसके कॉइन ले सकते हैं। बहुत ही प्यारा अच्छा सा एप्लीकेशन है। जो लोग जानते हैं इसके बारे में वीडियो को स्किप कर दें, जो लोग नहीं जानते वो वीडियो को अंत तक देखें। हम एक ही एक साउंड सुनकर बोर हो जाते हैं जो कंपनी के द्वारा मिलता है, क्यों ना हम दूसरे साउंड लगा सकें। अगर कोई लोग तो बंद करके रखते हैं वो भी अच्छी बात है। दोस्तों, मैं बता दूंगा कि आप सभी के लिए व्हाट्सएप समूह अवेलेबल है, वहाँ पर आप हमसे जुड़ सकते हैं। नीचे टेलीग्राम का चैनल अवेलेबल है, आप वहाँ से भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखें। चलते हैं अपने साउंड इफेक्ट की तरफ। दोस्तों, कैसा हो कि हम जब चार्जर लगाते हैं, मोबाइल को निकालते हैं, बैटरी फुल चार्ज होती है, तो अलग अलग साउंड आए। हम एक ही एक कंपनी के साउंड ले करके परेशान हो चुके हैं सुनकर। कैसा हो कि हमें अलग अलग प्रकार के साउंड देखने को मिले। देखिए, मैं लगाता हूँ यहाँ चार्जर पे। एक सेकेंड, हाँ, ये मैंने उठाए चार्जर पे। देखिए, मैं लगाता हूँ, आप भी हाथ से सुनिएगा। Charging started, battery level 98%. निकालूंगा इसको। Charging stopped, battery level 98%. तब की परेशानी ना हो। TalkBack off. अब देखिए, ऐसा सुनिए जरा। ये लगा दिया, ये निकाल दिया, ये लगा दिया, लगा दिया। अब देखो, मैं बंद करता हूँ चार्जर। जी, लगा दिया, निकाल दिया, ये लगा लिया, ये देखो। तो यही सब कुछ है। अगर आप लगाओगे तो भी साउंड है, निकालोगे तो भी साउंड है। किस तरीके से ये होगा? एक ऐप के द्वारा। थोड़ा सा आपको मेहनत करनी पड़ेगी। चलिए, एक एप्लीकेशन है, ऐप चलेगा। चार्जिंग साउंड इफेक्ट, इसका हम क्लियर डाटा करेंगे। साइट शो रहा है, इसके लिए वहाँ पे जाऊंगा मैं। Storage. Clear cache. Clear data. All. Okay. Storage. Clear data. Button. Navig. अब ओपन करेंगे आप। Charging sound. आप देखते हैं क्या होता है। Charging sound effect enabled. Running. Charging sound. Charging sound effect. Charging. Sound effect. Sound effects collection. साउंड इफेक्ट कलेक्शन। पहले आपसे साइड ये Create sound effect. क्रिएट साउंड इफेक्ट, ठीक है। दो ऑप्शन इसमें मिलते हैं। एक्चुअली क्या हो रहा है, मैंने इसको जब ऑन किया था तो आपसे ये अलाउ वगैरह की परमिशन मांगेगा, बट मुझसे नहीं मांग रहा है, क्योंकि मैंने इसको एक बार ऑन कर चुका हूँ, इसलिए। ठीक है, अब मैं इसको ऑन कर चुका हूँ, इसलिए नहीं तो ये मुझसे भी परमिशन मांगता है। ठीक है, अब एक काम करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। इसमें क्या करना पड़ता है, कुछ वीडियोस देखने पड़ते हैं। ठीक है,
दिन भर में एक वीडियो देखने को मिलेगा और एक साउंड खुल जाएगा आपका, ठीक है। अब जैसे कि देखिए क्रिएट साउंड इफेक्ट है, कलेक्शन साउंड इफेक्ट है, हमें बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे आपको, ठीक है। आगे ऐड sign up button. तो ये तो वेबसाइट वगैरह है, Take the challenge at www. ठीक है। Charging sound effect. साउंड इफेक्ट जैसे इस पर दबाऊंगा तो वो ऐड चालू हो जाएगी, ठीक है। आगे देखते हैं Sound effects collection. कलेक्शन और यहाँ से क्रिएट भी कर सकते हैं आप, क्रिएट नहीं अपने खुद के, ठीक है। अब तो मुझे नहीं पता। आगे देखते Sound effect. Create sound effect. हैं, दबाते हैं। Charging sound effect. Web view. ये इसी का है, ऐप का म्यूजिक है ये। Web view. Kymo. Install. Skip video. No volume. Charging sound effect. Kymo. Install. Skip. Web view. Install. Navigation. Accessibility. Sound effects collection. Create sound effect. तो क्रिएट साउंड इफेक्ट अभी नहीं हो रहा है, हम साउंड कलेक्शन पे करते हैं टच। Sound of charge 2 coins. 2 कॉइन्स है मेरे पास, आप जितना ऐड देखोगे उसमें करके उतनी ही आपके कॉइन्स बढ़ते जाएंगे, ठीक है। अब देखिए Get free coins. गेट But फ्री कॉइन्स, didn't find the sound effect you need. Create your own. ठीक है। 8-bit. 2. 8 1 of bit. 10. 2 साउंड है इसमें। Charging sound. Close BTN. क्लोज Effect preview. Preview. Connection. कनेक्शन का साउंड देखिए, आवाज खोलने। Ringtone volumes. Disconnection. Set. But fully. Ticked. Connection. Set. But. Tick. Set up. Fully charged. Disconnection. देखिए। Connection. Effect preview. कनेक्शन का साउंड देखिए, Fully charged. Set effect. Fully charged. Disconnect. Connection. Effect connect. Fully. Set of ticked. Ticked. Disconnection. अब जैसे कि आपको डिस्कनेक्ट का साउंड नहीं चेक करना तो यहाँ पे नॉट चेक का ऑप्शन देखिए, Tick box. Not ticked. इसको नॉट चेक कर दिया, ठीक है। Fully charged. फुली चार्ज का सेट नहीं करना, इसको भी टिक कर देना, टच कर देंगे। अब अनचार्ज का और चार्जर का करना है तो यहाँ पे आप टिक लगा सकते हैं। अब देखिए मैं इसको सेट नहीं करूँगा, यहाँ सेट है ऑलरेडी। बैक करके Charging sound effect. 8-bit. Preview. Drum kit. 2 of 10. मैं ड्रम किट पर दबाता हूँ, Kick. Drum kit. Drum. इस पर Not enough coins. कोई नहीं है इसमें, Balance 0. 0 बैलेंस है। बैक करके Charging sound effect. Drum. Preview. 8-bit. Didn't get free. Didn't find. 8. Preview. Drum. Kick. 3. Leap. 1. 4 of 10. बीट नहीं चलेगा, देखिए आप 0. Leap. 4 of 10. Not enough. Close. Balance. Free. Watch to get 1. Watch ad. 3 करोड़ इंडियंस ऑलरेडी कर रहे हैं, तो आप किसका वेट कर रहे हो? इन्वेस्ट करो, ट्रेड करो या SIP ग्रो करो। ये मार्केट सबका है बॉस। इन्वेस्ट करो, ट्रेड करो। ये हम ऐड देख रहे हैं अभी, तो कॉपीराइट क्लेम आएगा जरूर, मुझे पता है और आना भी चाहिए, बट आपको नॉलेज भी मिलना चाहिए, है ना। मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, कुछ भी आए। अब मैं स्किप करूँगा वीडियो को, ठीक है। देखिए 1 सेकंड चालू कर लेते हैं हम। Google Play Store. Close button. क्लोज कर दिया इसको। Accessibility. देखिए। Balance. Free. Watch to get. Watch ad.
Buy some 50. क्लोज करेंगे। Average. Charging 1 coins. 1 कॉइन हो गया, ठीक है। अब देखिए ड्रम भी बजेगा, देखिए। Didn't find 8-bit. 2. Preview. 8-bit. Charging sound अभी effect. 8 बिट बन था, 8-bit. अब देखिए। Effect. Connection. Disconnection. Connect. Effect. Close BTN. But क्लोज कर लेंगे इसको। sharp preview. Drum. Not enough coins. अच्छा ठीक है, तो यहाँ पर कॉइन नहीं मिल पा रहे हैं अभी, ऐड हमको कल देखने को मिलेंगे। तो देखिए अब इस प्रकार से हम यहाँ सेट कर देंगे तो ये हमारे पास Buy 1 बच जाएगा। देखिए 1 सेकंड। Charge preview. 8-bit. 8 बिट पे हम करते हैं। Fully set. Button. सेट अगर करते हैं तो ये बजने लगता है। देखिए लगाते हैं तो चार्ज Effect installed. इंस्टॉल हो रहा है। Charging sound effect. 8-bit. 2. ठीक है, 1 अब of लगाएंगे 10. हम क्विक And list. चार्ज। 10 items. देखिए ये बजेगा, देखना आप ध्यान से। Charging started. Charging stopped. Charging started. Charging stopped. तो देखा System दोस्तों, sound volume set to 100%. आपने इस तरीके से साउंड चेंज कर सकते हैं, ठीक है। मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए कोई फ्री एप्लीकेशन भी ढूंढ लूँ। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पर नया है सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके की अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे साथ बने रहें। चलते हैं फिर कभी आपसे मुलाकात होती है अगली वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।